Welcome back to our virtual class. Today we are going to revise this chapter, that is Law of Demand. In last lecture we learned index number, introduction of index number, definition, then functions and types of index number. So let's have a revision on Law of Demand. What is introduction? First point is introduction. Law of Demand was introduced by Professor Alfred Marshall in his book entitled, that is, Principles of Economics, which was published in year 1890. The law explains the functional relationship between the price and quantity demanded. For student's request, I will explain in Hindi too. Law of Demand जो है वो Alfred Marshall इन्होंने अपने book में, that is Principles of Economics book, इसमें ये law explain किया हुआ है in 1890. Statement of the law, according to Professor Alfred Marshall, other things being constant or other things being equal, higher the price of a commodity, smaller is the quantity demanded. अगर कोई भी commodities की price अगर high है तो उसकी demand low होगी. Then lower the price of a commodity, larger is the quantity demanded. अगर उसकी price low है तो उसकी demand high होगी. Right? Means अगर price इंक्रीज डिमांड डिक्रीज, इफ प्राइस डिक्रीज डिमांड विल बी इंक्रीज, दैट इज अ इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड. सो इन अदर वर्ड्स, अदर फैक्टर्स रिमेनिंग कॉन्स्टेंट मीन्स अदर फैक्टर्स, व्हाट आर द अदर फैक्टर्स? अदर फैक्टर्स मीन्स इनकम, population, habit are constant. Fashion is also constant. Other factors are constant. If the price of the commodity rises, demand will for it falls. And when price of a commodity falls, the demand for a commodity rises. See the schedule. I will explain you with schedule. Price of mangoes and demand for mangoes. See the diagram, 50, 40, 30, 20, and 10, and the demand for it 1, 2, 3, 4 and 5. See the schedule. There is an inverse relationship between price and quantity. Inverse relationship between price and quantity demanded, because the larger quantity is demanded when price falls, and smaller quantity will be demanded when the price rises. When the price rises, demand will low. The law of demand explains change in the behavior of consumer demand due to various changes in price. See the diagram. X-axis indicates quantity demanded and y-axis indicates the price. When the price is 50, quantity demanded is 1. Means when the price is high, quantity demanded is low. DD is a demand curve. It is always left to right, downward. It is always downward from left to right. So some assumptions are here. First is constant level of income. If the law of demand is to find true operate, then consumer's income should remain constant. For example, if income
increases, people will demand more quantity of commodity even at a higher prices. Means अगर income ज्यादा है, income अगर ज्यादा होगा consumer का, तो वो goods की demand भी ज्यादा करेगा. अगर उसकी price high है, फिर भी उसकी demand कैसे रहेगी? High रहेगी. So income is कॉन्स्टेंट इन द लॉ ऑफ डिमांड. अल्फ्रेड मार्शल ने जो अजम्पशन किया है उसमें क्या किया है कि कॉन्स्टेंट लेवल ऑफ इनकम, अगर इनकम में कुछ चेंज हुआ तो डिमांड भी चेंज होगा. देन नेक्स्ट इज नो चेंज इन साइज ऑफ पॉपुलेशन. नो चेंज इन साइज ऑफ पॉपुलेशन, इट इज अज्यूम दैट द साइज ऑफ पॉपुलेशन रिमेन्स चेंज, बिकॉज अ चेंज इन पॉपुलेशन विल ब्रिंग अबाउट अ चेंज. Right, change in demand. Even if price remains the same, means when the price of commodity falls, many more buyers can afford to buy it. Accordingly, demand expands. Means suppose घर पे अगर आपके घर पे अगर कोई मेहमान आ गए तो चाय बनानी है तो हम demand ज्यादा रहेगी. मतलब milk ज्यादा लगेगा, sugar ज्यादा लगेगी, tea ज्यादा लगेगा. तो अगर गेस्ट आए हुए, हमारा जो रेगुलर जो यूज होता है उससे थोड़ा ज्यादा यूज होगा, मतलब इंडिविजुअल डिमांड इंक्रीज होगा. सो नो चेंज इन साइज ऑफ पॉपुलेशन, अगर पॉपुलेशन में कुछ चेंजेस हो गए तो उसका इफेक्ट किसके ऊपर रहेगा? डिमांड के ऊपर उसका इफेक्ट होगा. सो अज्यूम किया है इस लॉ में, अज्यूम क्या किया है कि नो चेंज इन साइज ऑफ पॉपुलेशन. थर्ड इज price of substitute goods remain constant. It is assumed that the prices of substitute remains constant. Any change in the price of the substitute goods will affect the demand for the commodity. For example, tea and coffee or ball pen and ink pen, in case of such goods, increase in the price of one causes increase in demand for the other. And decrease in the price of one causes decrease in the demand for the other increase. Demand for the other is increase. In the price of coffee, for example, will increase the demand for tea. The consumer will shift from the consumption of coffee to the consumption of tea. Agar tea ki price badh gayi, increase ho gayi, तो कस्टमर क्या करेगा? कॉफी की डिमांड इंक्रीज कर, कॉफी की डिमांड करेगा. तो अगर टी की प्राइस इंक्रीज हो रही है तो कॉफी की डिमांड भी इंक्रीज होगी. राइट. सो व्हाट इज द लॉ? सेम अजम, प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट गुड्स रिमेन कांस्टेंट. नेक्स्ट पॉइंट इज प्राइजेस ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स रिमेन कांस्टेंट. It is assumed that the prices of complementary goods remain unchanged because a change in the price of one good will affect the demand for other. A change in the price of one good will affect the demand for other. For example, when the price of fountain pen rises, its demand will fall. As a result, demand for ink will also fall. मतलब कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में अगर एक चीज की, एक गुड की अगर प्राइस इंक्रीज हो रही है तो उसका इफेक्ट डिमांड पे रहेगा, उसके ऊपर डिपेंड जो दूसरी गुड है उसकी भी प्राइस इंक्रीज हो गई. अगर इसकी प्राइस डिक्रीज हो गई तो उसके ऊपर डिपेंड होने वाले दूसरे गुड की भी प्राइस डिक्रीज होगी. तो ये एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होता है. सो complementary goods are constant. In this law, assumes that prices of substitute goods and complementary goods remain constant. The next point is no expectations about future changes in prices. Future changes in prices. It is assumed that consumers do not expect any further changes in price in near future. If consumers expect rise in prices in future, they may demand more in the present, even at existing high prices.
फॉर एग्जाम्पल गोल्ड, अगर गोल्ड की प्राइस फ्यूचर में इंक्रीज होने वाली है, ऐसे सोच के कस्टमर क्या करेगा, प्रेजेंट में ही उसकी उसको ज्यादा परचेस करेगा। अगर फ्यूचर में गोल्ड की प्राइस डिक्रीज होने वाली है ऐसे लग रहा है, तो प्रेजेंट में वो नहीं परचेस करेगा। तो नो एक्सपेक्टेशन अबाउट फ्यूचर चेंजेस इन प्राइस, अगर ऐसे होगा तो डिमांड के ऊपर उसका इफेक्ट होगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट इज नो चेंज इन टेस्ट, हैबिट, प्रेफरेंस, फैशन एक्सेट्रा। इट इज अज्यूम दैट कंज्यूमर्स टेस्ट, हैबिट, प्रेफरेंसेस, फैशन शुड रिमेन अनचेंज्ड। एनी चेंज इन दीज फैक्टर्स विल लीड टू चेंज इन डिमांड। द डिमांड फॉर गुड्स एंड सर्विसेज ऑल्सो डिपेंड ऑन इंडिविजुअल टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस। लाइक मीन्स कोई भी टेस्ट, हैबिट, प्रेफरेंसेस, फैशन, अगर इसमें कुछ चेंजेस हुआ तो उसका इफेक्ट किस पर होगा, डिमांड के ऊपर होगा। द डिमांड फॉर गुड एंड सर्विसेज ऑल्सो डिपेंड ऑन इंडिविजुअल टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस। टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस ऑफ द कंज्यूमर आर इंक्लूडेड बाय एडवर्टाइजमेंट, चेंज इन फैशन, क्लाइमेट, न्यू इन्वेंशन एक्सेट्रा। सो इफ टेस्ट और प्रेफरेंसेस फॉर अ प्रोडक्ट इज डिक्रीजिंग, इट्स डिमांड विल डिक्रीज। राइट, अगर हैबिट में कुछ टेस्ट में पर्टिकुलर टेस्ट अच्छा लगता है तो उसकी डिमांड ज्यादा ज्यादा होती है। तो अगर वो पर्टिकुलर टेस्ट हमें जो पसंद है वो अगर चेंज हो गया तो उसकी डिमांड भी चेंज हो जाएगी। अगर वो टेस्ट अभी अच्छा, पहले अच्छा लगता था इसलिए उसकी डिमांड ज्यादा थी, अभी नहीं अच्छा लग रहा है तो उसकी डिमांड क्या होगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो नो चेंज इन टेस्ट, हैबिट, प्रेफरेंस, फैशन एक्सेट्रा। नेक्स्ट पॉइंट इज नो चेंज इन टैक्सेशन पॉलिसीज। नो चेंज इन टैक्सेशन पॉलिसीज। टैक्सेशन पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट हैव अ ग्रेट इम्पैक्ट ऑन डिमांड, ग्रेट इम्पैक्ट ऑन डिमांड फॉर वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज। देयर फॉर इट इज अज्यूम दैट देर इज नो चेंज इन द पॉलिसी ऑफ टैक्सेशन डिक्लेयर बाय गवर्नमेंट। द लेवल ऑफ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्स इम्पोज बाय द गवर्नमेंट ऑन द इनकम एंड गुड शुड रिमेन कॉन्स्टेंट। मतलब जो भी डायरेक्ट टैक्सेस है, इनडायरेक्ट टैक्सेस हम देते तो उसमें अगर कुछ चेंजेस हो गए तो उसका इफेक्ट डिमांड के ऊपर रहेगा। जो भी इनडायरेक्ट टैक्सेस अगर इंक्रीज हो गए तो उसकी डिमांड डिक्रीज हो जाएगी। तो देयर इज अ इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड। सम एक्सेप्शंस हियर, फर्स्ट इज गिफेन्स पैराडॉक्स, दैट इज इंफीरियर गुड्स और लो क्वालिटी गुड्स आर दोज गुड्स हुज डिमांड डज नॉट राइज इवन इफ देयर प्राइस इज फॉल्स। वॉट इज गिफेन गुड्स? गिफेन गुड्स मतलब इंफीरियर गुड्स। राइट, अगर इंफीरियर गुड्स की प्राइस इंक्रीज हो गई या तो डिक्रीज हो गई, फिर भी उसकी डिमांड सेम रहेगी। फॉर एग्जाम्पल सॉल्ट, सॉल्ट एसेंशियल भी है तो सॉल्ट की डिमांड, सॉल्ट की प्राइस अगर कम हो गई फिर भी हम सॉल्ट खरीदेंगे, उसकी प्राइस अगर डिक्रीज हो गई इंक्रीज हो गई फिर भी हम उसको खरीदेंगे, मतलब वो हमें इम्पोर्टेंट है सॉल्ट लेना। तो सॉल्ट की प्राइस में कुछ भी चेंज हुआ तो भी डिमांड तो रहेगी। तो गिफेन गुड्स आर इंफीरियर गुड्स विच हैव अ डायरेक्ट रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड। देन प्रेस्टीज गुड्स, इन गिफेंस गुड्स मतलब जैसे सॉल्ट की प्राइस अगर इंक्रीज हो रही है तो भी डिमांड इंक्रीज होगी, प्राइस डिक्रीज हो रही है तो भी डिमांड इंक्रीज होगी। देन प्रेस्टीज गुड्स, रिच पीपल कंज्यूम प्रेस्टीज गुड्स एज स्टेटस सिंबल। देयर फॉर वेन प्राइस ऑफ सच गुड्स राइजेस देयर डिमांड ऑल्सो राइजेस। मतलब रिच पीपल क्या करते हैं, जो प्रेस्टीज गुड्स जो होते हैं तो वो परचेस करते हैं, उसकी अगर प्राइस हाई है, प्राइस ज्यादा है, फिर भी एक प्रेस्टीज सिंबल रखने के लिए वो उसकी परचेसिंग करते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट इज स्पेकुलेशन. द लॉ ऑफ डिमांड डज नॉट होल्ड ट्रू व्हेन पीपल एक्सपेक्ट प्राइजेस टू राइज स्टिल फर्दर. फॉर एग्जाम्पल प्राइजेस ऑफ ऑइल शुगर एक्सेट्रा टेंड टू राइज बिफोर दिवाली. सो पीपल गो एंड परचेस एट हाई प्राइज एज दे एंटिसिपेट द प्राइजेस मे राइज ड्यूरिंग दिवाली. दिवाली में अगर प्राइज बढ़ेगा इसलिए वो क्या करेंगे, पहले से ही खरीद लेंगे. Then price illusion. Consumers have an illusion that high price goods are better quality. Right? High price goods are better quality. Therefore, the demand for such goods tends to increase with a rise in their prices. For example, branded products which are expensive are demanded even at a high price. सपोज एक ब्रांड के शूज हमें पसंद है, एक ही ब्रांड का हमें यूज करना अच्छा लगता है, जो ब्रांड हमें अच्छा लगता है वो ही ब्रांड का हम खरीदते हैं. सपोज पर्टिकुलर ब्रांड के शूज या तो पर्टिकुलर ब्रांड के क्लॉथ हमें पसंद है वो ही हम यूज करना चाहते हैं, तो उसकी प्राइस अगर इंक्रीज भी हो जाती है तो भी हम उसकी डिमांड करते हैं, उसकी प्राइस अगर डिक्रीज हो जाती है तो भी हम उसकी डिमांड करते हैं. तो it is a exception, right? Next point is ignorance. Sometimes due to ignorance people buy more of a commodity at high price. People do not have proper market knowledge regarding the price change. This may happen when the consumer is ignorant about the price of that commodity at other place. Agar for example xerox hai, तो अगर कॉलेज के साइड में ही, कॉलेज के नज़दीक ही जेरोक्स की शॉप, जेरोक्स की दुकान है, जेरोक्स निकाल सकते हैं, तो स्टूडेंट वहीं पे जाएंगे जो कॉलेज के नज़दीक है. मतलब अगर वहाँ पे जेरोक्स की प्राइस ज़्यादा भी है, जेरोक्स की प्राइस एक पेज की प्राइस ज़्यादा भी है, फिर भी वो नज़दीक है इसलिए स्टूडेंट वही प्रेफर करेंगे. जो दूर है वहाँ पे नहीं जाएंगे. अगर दूर है लेकिन वहां पे प्राइस कम है तो नहीं जाएंगे वहां पे. तो दैट इज इग्नोरेंस. मतलब मार्केट नॉलेज होना चाहिए. नेक्स्ट पॉइंट इज हैबिचुअल गुड्स. ड्यू टू हैबिट ऑफ कंजम्पशन सर्टन गुड्स लाइक टी इज परचेसेस इज रिक्वायर्ड क्वांटिटीज इवन एट अ हायर प्राइस. हैबिचुअल गुड्स जो है, जो हमें हैबिट होती है जिस गुड्स की, उसकी प्राइस अगर हाई भी हो गई तो भी हैबिट है इसलिए हम वो यूज करेंगे. जैसे एग्जांपल दिया है टी का, कि टी अच्छा लगता है, जिनको नहीं अच्छा लगता है वो नहीं खरीदते, लेकिन जिनको अच्छा लगता है टी पीना, सुबह टी लेंगे तो ही फ्रेश लगता है, तो वो टी की प्राइस अगर हाई भी हो जाए तो उसकी डिमांड करते हैं. दैट इज एक्सेप्शन. सो आई होप यू ऑल आर अंडरस्टैंड this law of demand.